माशाल्लाह आज हमारी मुर्गियों को हो गए हैं पूरे 39 दिन। 39 दिन की वीडियो देखें मुर्गियों की। ये माशाल्लाह फुल एक्टिव। तो इसमें से मैंने मुर्गा जो है वो निकाल दिया है, वो मैंने बेच दिया इधर से। कुछ मुर्गियां भी बेच दी हैं क्योंकि एक पार्टी आई थी, वो मुझसे तकरीबन 700-800 नग ले गए हैं। तो अभी मैंने इनकी काउंटिंग नहीं की बकाया कितने बच गए हैं, तो इनकी काउंटिंग करनी है अभी। तो फिर काउंटिंग करके फिर जो है इसको मैं बताऊंगा वीडियो में कि बकाया कितने रह गए हैं। हमारे पास टोटल 1500 थे, और मुर्गा जो मेरे पास ठहरा था ना इधर साइड पे वो भी सारा सेल हो गया है। 100 मुर्गा ठहरा था, 107 था, वो भी सारा सेल हो गया।